मित्रों, श्री हीरालाल मिश्र मधुकर द्वारा संपादित नई सदी के स्वर भाग 2 की कविताओं में मैं 28वें कवि को ले रहा हूँ। श्री प्रोफेसर विशंबर शुक्ल जी का जन्म 20 फरवरी सन 1947 ईस्वी को हुआ और ये लखनऊ के रहने वाले हैं। इनकी गीतिका करके बहुत सारी कविताएं, कई कविताएं इसमें दी हैं। जो मैं एक देश के ऊपर संबंधित कविता है, मैं पढ़ रहा हूँ। मातु भारती का अभिनंदन, घर घर वंदन वार लिखें। श्रेष्ठ महाराष्ट्र का विमल तिरंगा, कीर्ति धवल शत बार लिखें। दृष्टि तिरछे कर जो देखे, ऐसे अर की खैर नहीं। दुश्मन की छाती पर करना, घातक प्रबल प्रहार लिखें। मातु भारती का अभिनंदन, घर घर वंदन वार लिखें। शीत धाम वर्षा पानी में, सीमाओं पर सजग खड़े। मातृभूमि के वीर संपूतो, तुम्हें नमन हर आभार लिखें। मातृभूमि के वीर सपूतों, तुम्हें नमन आभार लिखें। अब नापाक कदम मत धरना, कश्मीर की घाटी में। विवश न हो जाएं सैनिक ये, तेरे घर संघार लिखें। और अंतिम देखिए। चिनगारी सुलगाने भर की, देरी है सुन ले दुश्मन। हो जाओगे खाक उसी दिन, बोलो कब अंगार लिखें। चिनगारी सुलगाने भर की, देरी है सुन ले दुश्मन। हो जाओगे खाक उसी दिन, बोलो अब अंगार लिखें। मातु भारती का अभिनंदन, घर घर वंदन वार लिखे। श्रेष्ठ राष्ट्र का विमल तिरंगा, कीर्ति धवल शत बार लिखें। ये बहुत अच्छी इनकी देशभक्ति की कविता है। और दूसरे कवि हैं, देखिए असीम शुक्ल, जो 5 मार्च 1947 ईस्वी को इनका जन्म हुआ। ये देहरादून में स्थायी रूप से निवास कर रहे हैं और इनकी भी कई कविताएं हैं, जिसमें मैं कविता पढ़ रहा हूँ, मिला दान में जीवन। जब जब मैंने तुम्हें कभी आवाज़ लगाई है, उत्तर में पीड़ा तुमने दुगनी लौटाई है। जब जब मैंने तुम्हें कभी आवाज़ लगाई है, उत्तर में पीड़ा तुमने दुगनी लौटाई है। मिला दान में जीवन, उपकृत होकर जीता हूँ। जीत जीत कर हारा, हार हार कर जीता हूँ। ऐसे तुम क्या मुझे देखते, ये सच्चाई है। बैरागी ने इसी राग से मुँह की खाई है। मरुस्थल में भी लगा कि जैसे धारा झेल रहा हूँ। हर क्षण अंतिम है लेकिन खुद से खेल रहा हूँ। लघुता के विराट के घर से उम्र चुराई है। पर्वत सा अंधियारा ये उजियारा लाई है। पुरैन पर की ओस अगम जल की संबंधी है। इतना बड़ा झूठ जीते यह दुनिया अंधी है। ढके हुए इस निर्मल जल की गंदी काई है। बीच हमारे और तुम्हारे चौड़ी खाई है। अंजुरी में जल लेकर के तुम तक मैं आऊँगा। अंजुरी में जल लेकर के तुम तक मैं आऊँगा। जले बांस बन भले किंतु बंसी मैं गाऊँगा। और अंतिम देखिए। जन्म मरण की कथा जाने आज सुनाई है।
आग और पानी ने ही तो मति भरमाई है। जब जब मैंने तुम्हें कभी आवाज़ लगाई है, उत्तर में पीड़ा तुमने दुगनी लौटाई है। उत्तर में पीड़ा तुमने दुगनी लौटाई है। और दूसरे कवि हैं, देखिए छवि राज इनका नाम है। ये 31 जुलाई सन 1947 ईस्वी को पैदा हुए और ये कबीर नगर, संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में रहते हैं। इनकी एक बहुत अच्छी कविता है, मैं पढ़ रहा हूँ। हिंदी से तो हम लोग का सबसे बहुत बड़ा संबंध है, मेरी राष्ट्रभाषा है देश की। देखिए इन्होंने बहुत अच्छे ढंग से लिखा है। व्यक्ति के भावों के गुणता की अभिव्यक्ति में पूर्ण मनाती है हिंदी। व्यक्ति के भावों के गुणता की अभिव्यक्ति में पूर्ण मनाती है हिंदी। शब्द के बंध में भी रहती निर्बंध हो छंद सुनाती है हिंदी। आपसी भेद भुला करके सहज सबको अपनाती है हिंदी। एकता की है सशक्त कड़ी, बिगड़ी सब बात बनाती हिंदी। भारती पूत कहे भारतेंदु जी भारत की मातृभाषा है हिंदी। भारती पूत कहें भारतेंदु जी भारत की मातृभाषा है हिंदी। भारतवासी कहें सब गर्व से भारत की राष्ट्रभाषा है हिंदी। वीणा की तार उठाती झनकार माँ सरस्वती की अभिलाषा है हिंदी। हिंदी व हिंद दो प्रीत पूरक भारत की परिभाषा है हिंदी। अगला चंद देखिए। हिंदी ये हिंद के प्रेमियों के प्रति मात्र मई ममता रखती है। अंतः भावना के उद्भावना की रचना क्षमता रखती है। विश्व की कोई भी भाषा नहीं एक बोली की भी क्षमता रखती है। काव्यमयी अभिव्यंजना में नव नीतमयी नमता रखती है। हिंदी की जान है, हिंदी की शान है, हिंदियों का सम्मान है हिंदी। हिंदी की जान है, हिंदी की शान है, हिंदियों को सम्मान है हिंदी। हिंदी कहें सब भारत को समझो ये बात प्रमाण है हिंदी। एशिया खंड क्या अंतर विश्व में भारत की पहचान है हिंदी। केशव सूर कबीर तथा तुलसी रसखान की प्राण है हिंदी। और अंत में देखिए। राष्ट्र विकास की खास धुरी दुनिया के मनीषियों ने गुण गाई। छंद परंपरा के निर्वाहक बास ने हिंदी की शान बढ़ाई। दोहे रहीम के सूरावली के पद केशव की कविताई। हिंदी ध्वजा लहरावती जायसी के पद्मावत की चौपाई। व्यक्ति के भावों में गुणता की अभिव्यक्ति में पूर्ण मनाती है हिंदी। छंद के बंध में भी रहती निर्बंध हो छंद सुनाती हिंदी। और देखिए अगले हमारे कवि हैं इसमें डॉक्टर राजकुमार पाठक। डॉक्टर राजकुमार पाठक जी का जन्म 4 अक्टूबर सन 1947 ईस्वी को हुआ और ये ज्ञानपुर भदोही के रहने वाले हैं। इनकी कविता देखिए। स्वतंत्रता, इनकी कविता का शीर्षक है स्वतंत्रता। ये स्वतंत्रता का विहान है, अंग्रेजी अत्याचारों से भारत धरती अकुलाई थी। सिंधु लुट रहा था माँ का, करती क्रंदन बिलखाई थी। ये स्वतंत्रता का विहान है, अंग्रेजी अत्याचारों से भारत धरती अकुलाई थी। सिंदूर लुट रहा था माँ का, करती क्रंदन बिखलाई थी। लुट जाए न इज्जत माँ की ऐ वीरो महान, यह स्वतंत्रता का है विहान। सब दौड़ पड़े थे पुत्र तुरंत माँ का सिंदूर बचाने को। गांधी सुभाष दौड़े पटेल भारत आज़ाद कराने को। इन भारत भूमि दुलारों से हिल गई ब्रिटिश सत्ता महान, ये स्वतंत्रता का है विहान। दास्ता की बेड़ियाँ टूट गईं, नभ में जय भारत नाद हुआ।
15 अगस्त 47 में सारा भारत आज़ाद हुआ। यह आज़ादी का महापर्व हम मना रहे हैं अनुपम महान, ये स्वतंत्रता का है विहान। ईशालू छली आधी कपटी पर सुख में जलते रहते हैं, भारत को बढ़ते देख देख कुछ राष्ट्र देश बस जलते हैं। पर लोहा लेने को उनसे तैयार यहाँ का हर जवान, ये स्वतंत्रता का है विहान। और इन दिन देखिए, आज़ादी का यह महापर्व हर वर्ष जगाने आता है, बंधुओं कमर कसकर बांधो नूतन संदेशा लाता है। चिरक्षय रहे स्वतंत्र देश अपना महान, ये स्वतंत्रता का है विहान, ये स्वतंत्रता का है विहान। अंग्रेजी अत्याचारों से भारत धरती अकुलाई थी, सिंदूर लुट रहा था भारत, लुट रहा था माँ का करती क्रंदन बिखलाई थी। यह स्वतंत्रता का है विहान, ये स्वतंत्रता का है विहान। और अगले कवि देखिए, जो पाठक जी की बात है, श्री महेश्वरी कनेरी। श्री महेश्वरी कनेरी जी 26 नवंबर 1947 ईस्वी में इनका जन्म हुआ। ये देहरादून उत्तराखंड की कवित्री हैं और इनकी एक कविता मैं पढ़ रहा हूँ, होली। आजकल होली का बहुत माहौल पूरे देश में है, भारत की स्वतंत्रता का एक अक्षुण्ण प्रयोग है। और हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में इस समय होली का बहुत बुरी तरह से माहौल चल रहा है, क्योंकि हम लोग सब योगी और मोदी के नेतृत्व में चुनाव जीत चुके हैं। तो इस प्रसंग में मैं होली की कविता में सुना रहा हूँ। फागुन आया अंगना मेरे, रंगों की हो तो हम जोली है। फागुन आया आंगना मेरे रंगों की तो हम जोली है। नभ में उड़ते रंग गुलाल आज सखीरी होली है। फागुन आया आंगना में मेरे, रंगों की तो हम जोली है। गाते गीत चौक चौबारे, मस्तों की ये टोली है। बाजे मृदंग ढोल मृदंग मजीरा आज सखीरी होली है। गाते गीत चौक चौबारे, मस्तों की ये टोली है। बाजे ढोल मृदंग मजीरा आज सखीरी होली है। धानी धानी चुनरिया ओढ़े, पात बजाते ताली है। एक रंग में रंगे सभी हैं आज सखीरी होली है। बिनवट ठिठोली होली कैसी बात सभी ने बोली है। भंग का रंग चढ़ा है सबको आज सखीरी होली है। धरती पर रंगों की नदियां, अंबर पर रंगोली है। घर आंगन मगन सभी हैं आज सखीरी होली है। और अंतिम देखिए, सात सुरों से महका मन है, कानों में रस घोली है। भीग गए तन मन की ये दोनों आज सखीरी होली है। फागुन आया आंगन मेरे, रंगों की तो हम झोली है। नभ में उड़ते रंग गुलाल आज सखीरी होली है। मैं इस होली कविता के साथ ही आप सब लोग को होली पर बधाई देता हूँ। और देखिए, अगले कवि हैं मुकुंद नीलकंठ जोशी, जो 13 जुलाई सन 1948 ईस्वी को पैदा हुए और इनका जो निवास है देहरादून है। और देहरादून में इन्होंने कई कविताएं बहुत अच्छी लिखी हैं। इनमें से एक कविता मैं पढ़ रहा हूँ, महामानव महामना मान वंदना। देखिए, जनहितार्थ सदैव प्रवृत्त थे, सकल जीवन अर्पित था किया। हम सभी मिल आज यहाँ करें मदन मोहन की स्मृति वंदना। ये मदन मोहन मालवीय जी पर लिखी गई है। कुसुम के सम कोमल भृत्य थी, कठिन वज्र समान कठोरता। मन सदा द्रवता लख दीनता, सह नहीं सकते पर धृष्यता। सरल ओजमयी मधु वक्त्रता, बहु प्रवाहमयी कल लेखनी। सहज ही लगती मन कर्षिता, चल पड़ी खींचती जन्मुदा। ये मिला जिनके सुप्रयास से, अतुल मंदिर है बहु ज्ञान का। या विशाल बने उस वृक्ष के, फल सभी हमको फलते रहे। परम याचक श्रेष्ठ वर्णिव, चरम निष्प्रह किंतु स्वयं रहे। जलधि से जल लेकर क्षेत्र को, जल सिंचित ज्यों करता चले। सतत चिंतित शिक्षित हो सभी, विविध ज्ञान विभूषित विज्ञ हो। जगत में पिछड़े न रहे कहीं, फड़कता ध्वज उच्च बना रहे। दृढ़ सदा निज संस्कृति नींव है, भवन निर्मित नव ज्ञान का।
तब बने यह देश सद्गुरु, यह रही उनकी मन कामना। हम सभी अवलंब करें सदा पथ वही, वह लक्ष्य बना रहे। जगत वंदने करे निज राष्ट्र को, सफल हो कृतकृत्य महामना। जनहितार्थ सदैव प्रवृत्त थे, सकल जीवन अर्पित था किया। हम सभी मिल आज यहाँ करें मनमोहन की स्मृति वंदना। आज सभी मिल आज यहाँ करें मदन मोहन की स्मृति वंदना। और देखिए अगले कवि हैं रमेश गौतम जी। ये 28 सितंबर 1948 ईस्वी को पैदा हुए और ये बरेली के रहने वाले हैं। और इनकी एक कविता मैं पढ़ रहा हूँ, नदी की धार। पुलों को बांधने वालों नदी की धार तो देखो, पुलों को बांधने वालों नदी की धार तो देखो। दिखाई अब नहीं देती कभी जलधार की कलकल, बहुत रोई पटक कर पत्थरों पर सिर यहाँ हलचल। दिशा बदले बहावों पर समय की मार तो देखो, पुलों को बांधने वालों नदी की धार तो देखो। हमारी आंख निर्वसना नदी की देह पर अटकी, हमारे आचरण की नाव फिर मझधार में भटकी। अरे मांझी जरा टूटी हुई पतवार तो देखो, पुलों को बांधने वालों नदी की धार तो देखो। अंतिम देखिए, हवा की वर्चनाएं मेघ को दिन रात भटकाएं, अधूरी है मरुस्थल की दिशा में नीर यात्राएं। हमारी प्यास कितनी हो गई है लाचार तो देखो, पुलों को बांधने वालों नदी की धार तो देखो, नदी की धार तो देखो।